नमस्कार और आपका स्वागत है हमारी चैनल द रेवेन्स एक्सप्लोरर में। एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नुस्खा लेकर। जो हमारा नुस्खा है वो है एक बहुत ही सेहतमंद काढ़े का। जैसे कि अभी हमारा जो मानसून है वो चल रहा है। मानसून में जो कोल्ड है वो कोल्ड फीवर ये सारी चीजें आम होती है। और दूसरा हमारा जो है वो कोविड चल रहा है। इस कोविड के चलते हमें अपनी जो इम्यूनिटी है उसे स्ट्रांग रखना है। तो आपके सामने मैं हाजिर हुआ हूँ एक काढ़े की रेसिपी लेकर, जिसे हम यूजुअली रोज घर पे पीते हैं, ट्राई करते हैं एंड इट्स वेरी बेनिफिशियल। अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो को आप मिस ना करें। आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो प्लीज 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 सब्सक्राइब करें। आइए बने रहे वीडियो पे अंत तक ताकि हम देखें कि हमारी रेसिपी कैसी थी। तो आइए देखते हैं रेसिपी कैसी है। तो बने रहे वीडियो पर अंत तक। तो जैसे कि हम लोग आजकल कोरोना वायरस से काफी प्रभावित हुए हैं। सो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि वी शुड बी टेकिंग केयर ऑफ इम्यूनिटी। तो हमें अपने इम्यूनिटी को बहुत स्ट्रांग करना है। तो उसके लिए मैं आपको एक काढ़ा बनाने जा रहा हूं, डिकॉक्शन। तो पहले मैं आपको आई टेक यू थ्रू द इंग्रेडिएंट्स। पहले मैं आपको इंग्रेडिएंट के थ्रू ले जाता हूं। तो इसमें मेरे पास है स्टार्टिंग करते हैं सौंफ, उसके बाद तुलसी, उसके बाद हमारे पास है दालचीनी, वी हैव लिटिल बिट ऑफ टी लीव्स, फिर अजवाइन है हमारे पास, एंड वी हैव ब्लैक पेपर इन पाउडर फॉर्म, एंड वी हैव क्लोव एंड कार्डमम। उसके साथ हमारे पास है जिंजर। तो आई टेल यू इन इंग्लिश एज वेल। सौंफ हमारे पास होती है एनीस, तुलसी होली बेसिल, और हमारे पास जो दालचीनी होती है वो होता है सिनेमन। उसके बाद हमारे पास टी लीव्स है। उसके बाद हमारे पास जो कैरन होता है वो होती है अजवाइन, और ब्लैक पेपर काली मिर्च, और जो दालचीनी होती है वो कार्डमम, और जो हमारे पास है लौंग दैट इज क्लोव। तो उसके बाद हमारे पास एक और इंग्रेडिएंट्स है, दिस इज कॉल्ड स्वीट वायलेट, जिसे हम कहते हैं बनक्शा। सो ये सारी चीजें जो है वो बहुत ही हेल्दी है एंड गुड फॉर इम्यूनिटी, गुड फॉर अस। सो लेट्स बिगिन। तो आप पहले पैन को ऑन कर दीजिए। तो उसके बाद इसमें हम 1 गिलास पानी डाल देंगे। सो आई एम प्रिपेयरिंग इट फॉर 1 पर्सन। एक आदमी के लिए बन रहा है। तो लेट द वाटर हीट, अलॉन्ग विद इट विल स्टार्ट पुटिंग द थिंग्स। तो पहले हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी टी लीव्स, अ पिंच ऑफ ब्लैक पेपर, उसके बाद हम थोड़ा सा डाल देंगे इसमें अजवाइन, जिसे हम कैरन भी कहते हैं। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी सौंफ, एनीस। इसके बाद हम इसमें डालेंगे होली बेसिल, जिसे हम तुलसी भी कहते हैं। तो इसे अच्छे से पाउडर करके आप डालिए। तो इट्स वेरी गुड, ये अपना टेस्ट छोड़े। इसके बाद हम कुछ एक चीजें हम पाउडर फॉर्म में करेंगे, दैट इज क्लोव, कार्डमम एंड सिनेमन। तो जितने में ये हीट होता है विल हैव टू वॉच एंड वेट। और इसमें हम इसे डाल देंगे। इसके साथ वाटर हीट हो रहा है, तो आप इसमें जो जिंजर है वो आप कूट कर भी डाल सकते हैं, और यू कैन जस्ट कट इट एंड पुट इट। तो जैसा कि आजकल कोरोना वायरस चल ही रहा है, तो दिस इज समथिंग दैट विल हेल्प यू टू बूस्ट योर इम्यूनिटी एंड हेल्प यू टू फाइट द कोल्ड, कफ एंड अदर थिंग्स। तो इसमें थोड़ा सा डाल देंगे, and at last we'll be putting holy basil we have put, and last we'll be putting banfasha, that is also called as sweet violet. So
all the things what I am putting today are very very healthy and have a very good medicinal use. So we will let it heat. A few moments later. We'll give a little bit of shake to it so that once it's ready we can have it. So जितनी भी यहाँ पर ये चीजें हैं वो बहुत ही हेल्दी है and they are easily available in the market. So I hope these things will be already available at home. ये easily घर पे available होती हैं जिसका आप यूज कर सकते हैं. It's not important कि आप सारी ही चीजें डालें, but couple of things like holy basil, बनफशा, लौंग, काली मिर्च and cardamom, they are very healthy and have a very good medicinal use. So please, meanwhile ये हमारा तैयार हो गया है, तो अब इसे आप बंद कर देंगे and you can filter it and आपका जो हेल्दी काढ़ा है वो तैयार है. You can have it. इस वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए आप सबका बहुत धन्यवाद. उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी. इस रेसिपी को घर पे जरूर ट्राई करें बिकॉज ये बहुत जरूरी है, हमारी इम्यूनिटी बूस्ट करने में हेल्प करती है हमारी. ये सबको ये रेसिपी घर पे ट्राई करनी चाहिए. जब आप सुबह उठते हैं या शाम का समय हो तो एटलीस्ट दिन में 2 बार इसका सेवन जरूर करें. इससे जो हमारी इम्यूनिटी है उससे बूस्ट मिलता है, क्योंकि जो हमारे व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं, जो काढ़े के इंग्रेडिएंट्स होते हैं, उन्हें इंप्रूव करते हैं. जो व्हाइट ब्लड सेल्स है वो हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रांग करने में हेल्प करते हैं. अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस रेसिपी को शेयर करें, और चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करें. अगर आप अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि अगर कोई भी हम वीडियो डालते हैं तो अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी और हमारा जो ब्रूड कंटेंट आ रहा है, आने वाला है, वो आपको सबसे पहले पहुंच जाएगा. तो चैनल पे बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद.